जी अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब दोस्त? खैरियत से हैं जी। मलक मतलूब फैसलाबाद से माशाल्लाह माशाल्लाह पिछली पार ब्लू पिछली मास्की में और माशाल्लाह खूबसूरत कलर में वालेट। बेसिक बर्ड है, हमेशा बेसिक बर्ड पे वर्किंग करें, वहाँ से अपना वर्क स्टार्ट करें फिशरी का। अल्हम्दुलिल्लाह आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा।